दोस्तों, यह गाय सड़क पर घूम रही थी। तभी गाय को भूख लग जाता है। गाय एक गांव में चली जाती है और एक खेत में घास चरने लगती है। तभी गांव के लोग गाय के पास लाठी लेकर आते हैं और गाय को मारना शुरू करते हैं, जिसके कारण गाय मर जाती है और गाय की आत्मा गांव वालों को परेशान करने लगती है, डराने लगती है, जिसके कारण गांव के लोग मरने लगते हैं। गांव के लोग एक पंडित जी के पास जाते हैं, सारी बात बताते हैं। पंडित जी आते हैं और हवन करना शुरू कर देते हैं और गाय की आत्मा को बुलाते हैं। गाय की आत्मा आती है। पंडित जी गाय की आत्मा को जाने को कहते हैं। गाय की आत्मा पंडित जी से चारा मांगने लगती है। गांव के लोग गाय को खूब सारा चारा खिला देते हैं और फिर गाय वहां से चली जाती है। यह क्या आपने इस गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?